ग्रीनलैंड नाम से तो लगता है कि वहाँ सब हरा भरा है, लेकिन असलियत कुछ और है। ग्रीनलैंड का 80% भाग बर्फ की मोटी मोटी चादरों से ढका हुआ है। फिर उसका नाम ग्रीनलैंड क्यों पड़ा? इसके पीछे एक बहुत दिलचस्प कहानी है। कहानी कुछ ये है कि आइसलैंड में एक व्यक्ति था जिसका नाम था इरिक द रेड। इरिक द रेड को आइसलैंड से निकाल दिया गया था। वह एक निर्वासित जीवन जी रहा था। जब वह निर्वासित जीवन जी रहा था तो उसे एक मुफीद जगह की तलाश थी जहाँ पर जाकर के वह बस सके और लोगों को भी बोल सके कि वहाँ पर आकर के बसो। इसलिए उसने उस जगह का नाम, जिसको उसने खोजा था, उसने उसका नाम ग्रीनलैंड रखा, ताकि उसके पीछे उसकी एक मार्केटिंग स्ट्रैटेजी थी जिससे लोग उसके नाम को देख करके अट्रैक्ट हो सके और वहाँ ज़्यादा से ज़्यादा बसे और वहाँ एक कॉलोनी बस सके। और आपको पता होना चाहिए कि इरिक द रेड वो पहला व्यक्ति था जिसने पहली यूरोपियन कॉलोनी को बसाया था, इसलिए इरिक द रेड को भी जाना जाता है। अच्छा, उसके नाम के पीछे भी एक दिलचस्प कहानी है। उसका ओरिजिनल नाम इरिक ही है, लेकिन उसके नाम के आगे रेड क्यों लगाते हैं? ऐसा कहा जाता है कि उसके दाढ़ी और बाल लाल थे, इसलिए उसका नाम रेड कर दिया गया। ऐसा एक बात और कहा जाता है कि वो काफ़ी अग्रेशन वाला व्यक्ति था, इसलिए भी उसका नाम रेड पड़ गया। खैर, हम ग्रीनलैंड के कुछ फैक्ट्स को जानते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि ग्रीनलैंड का 80% भाग बर्फ की मोटी मोटी चादरों से ढका हुआ है। ग्रीनलैंड जो कि एक ऑटोनमस टेरिटरी है, फिर भी ग्रीनलैंड को ऑफिशियली डेनमार्क का ही पार्ट कहा जाता है। ग्रीनलैंड के नीचे एक एक्टिव वोल्केनो है। ग्रीनलैंड की टोटल जनसंख्या की बात करें तो अराउंड 56,000 के आसपास है। ग्रीनलैंड जो कि पोलर बियर्स के लिए भी जाना जाता है। कहा जाता है कि वहाँ इंसानों से ज़्यादा पोलर बियर्स रहते हैं। ग्रीनलैंड का नॉर्दर्न पार्ट नॉर्थ पोल के काफ़ी करीब है। ग्रीनलैंड में चूँकि बर्फ़ों की मोटी मोटी चादर है, तो ड्यू टू ग्लोबल वार्मिंग इसके बर्फ़ तेज़ी से पिघल रहे हैं और इसके पिघलने के कारण समुद्र का जल स्तर बढ़ रहा है, जो क्लाइमेट चेंज का बहुत बड़ा संकेत है। और अगर ऐसा कहा जाता है कि अगर ग्रीनलैंड पूरी तरीके से उसकी बर्फ पूरी तरीके से पिघल जाती है तो समुद्र का जल स्तर इतना बढ़ जाएगा कि फ्लड की संभावना है, पूरी दुनिया जलमग्न हो सकती है। इसके बारे में भी